हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको जो है इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है कि आप जो है फेसबुक में कोई भी जो है वीडियो को पोस्ट को जो है अपलोड करते हैं। अगर आप जो है कोई वीडियो को यहाँ पर अपलोड कर रहे हैं तो उसमें जो है साउंड नहीं आ रहा है, मतलब म्यूजिक की आवाज़ नहीं आ रही, साउंड की आवाज़ नहीं आ रही। तो अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करेंगे, वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। फेसबुक में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, मतलब आप कोई वीडियो को अपलोड कर रहे हो जिसमें म्यूजिक की आवाज़ नहीं आ रही, साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए क्या करना है, वीडियो में एंड तक बने रहें। होता क्या गाइस, कई बार कि जैसे कि आप जो है कोई वीडियो को अपलोड करते हो तो उसमें जो है साउंड नहीं आता है। तो पहले ये चेक कर लेना है कि आपको गैलरी में जाके जो भी वीडियो आपने अपलोड करी है उसको जो है चेक करना है गैलरी में जाके कि उसमें साउंड तो आ रहा है। तो गैलरी में अगर उसमें साउंड आ रहा है और वहाँ पर नहीं आ रहा है तो फिर आपको क्या करना है कि आपको जो है वापस फेसबुक में जाना है एंड जाके और कुछ ही टाइम बाद चेक करना है कि शायद हो सकता है कुछ टाइम बाद कई बार क्या होता है गाइस कि कुछ टाइम आवाज़ नहीं आती लेकिन अचानक आने लग जाती बाद में। तो इसलिए आपको ट्राई करना है। अगर नहीं आती तो फिर आपको करना है प्ले स्टोर में जाना है एंड हो सकता है कि फेसबुक में कोई बग चल रहा हो एंड यहाँ से जाके और फेसबुक एप्लीकेशन को कर लेना है अपडेट। एंड अपडेट जैसे कंप्लीट हो जाता है ना, इसके बाद जब ऑन करेंगे जाके देखेंगे तो फिर देखना है तो ये प्रॉब्लम शायद फिक्स आउट हो सकती है। और अगर नहीं होती है, मतलब साउंड नहीं आता है, आप अपलोड करते हैं तो उस वीडियो को एक बार करिए डिलीट। डिलीट करने के बाद क्या करिए, मोबाइल के सेटिंग में जाइए, ऐप्स में जाइए, ऐप मैनेजमेंट में जाइए और यहाँ पर आपको जाके सर्च करना है फेसबुक और स्टोरेज को क्लियर कीजिए तो इसको मैनेज स्पेस और इसको कर दीजिए फोर्स स्टोर। इतना करने के बाद परमिशन में जाएंगे तो यहाँ पर जो आपको जो है माइक्रोफोन की परमिशन है इसको अलाउ रखना है, फोटो एंड वीडियो की परमिशन को अलाउ रखना है। बाकी जो है जेन्युइनली सारी परमिशन को आपको अलाउ रखना चाहिए यहाँ पर। एंड अलाउ रखने के बाद अब आपको यहाँ से बैक लेना है। बैक लेने के बाद अब दोबारा वीडियो को अपलोड करके ट्राई करें तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपको जो है आवाज़ आने लग जाएगी। लेकिन अगर नहीं आती तो फिर आपको क्या करना है कि जो आपकी फेसबुक ID है इसको एक बार क्या करिए, आप जो है यहाँ से लॉग आउट करिए एंड अगेन लॉगिन करिए, या फिर अदरवाइज डिवाइस में अपने यूजर नेम को, अपने नेम को सर्च करके और आपने जो भी अपलोड करा है उसको जाके उसमें चेक करिए। तो उसमें आ रही हो तो आपके में नहीं आ रही, तो हो सकता है आपके मोबाइल के साउंड में प्रॉब्लम चल रही हो। तो आपको अपने मोबाइल को एक बार पावर बटन को प्रेस करके ऑन कर लेना है, फिर देखेंगे तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो।